देखो कैसे इस कीड़े ने इस बंदे को करोड़पति बना दिया। जब इस बंदे ने अपने कैनवस पर एक छोटा सा कीड़ा चलते देखा तो उसने टाइम पास के लिए पेन उठा लिया। अब जहाँ कीड़ा जाता वो मजे मजे में उसके पीछे लाइन खींचता चला गया। थोड़ी देर में कीड़ा इधर उधर इतना घूम गया कि पूरा कैनवास एक डिजाइन बन गया। और जब उसने पीछे हटकर देखा तो वो खुद हैरान रह गया। मैं आपको दिखाऊंगा, पर उससे पहले अगर आपको मेरी बिल्ली क्यूट लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब कर दो और इस मासूम पपी को देखो। इससे कोई प्यार नहीं करता क्योंकि ये बाकी कुत्तों की तरह चल नहीं सकता। अगर आप एक अच्छे इंसान हो तो कमेंट में इसके लिए एक लाल दिल भेजो। यकीन मानो लाखों फरिश्ते आपके पूरे परिवार के लिए दुआ करेंगे। और वीडियो शेयर भी कर दो ताकि इसका इलाज हो सके। उस कीड़े ने एक ब्यूटीफुल और कमाल की आर्ट बना दी थी और इस बंदे ने इसे 2 करोड़ में बेच दिया।